बार बार जब जीतने वाला जीतता है तो सुर्खिया बनता है लेकिन जब बार बार हारने वाला जीतता है तब इतिहास बनता है परवा मत करो उनकी जो देते हैं तुमें ताना जुका देना कदमों में उन्हें जब आए तुम्हारा जमाना फिलाल मेहनद जारी है मेरी इसलिए थोड़ा मौन हूँ जो जानते नहीं मुझे जानकर भी उसे तो वक्त बताएगा मैं कौन हूँ माना कि सपने अवकात से बड़े हैं लेकिन उन्हें पाने के लिए हम भी जित्पे अरे हैं तकदीर के खेल से कभी निरास नहीं होते जिन्दगी में ऐसे कभी उदास नहीं होते क्यूं भरोसा करते हो हातों की लकीर पर क्यूंकि तकदीर तो उनकी भी होती है जिनके हात नहीं होते हर सफल इंसान में एक बात कॉमन होती है वो हर हाल में सफल होना चाहते है अगर कोई आपके निल्डा कर रहा है तो खुश हो जाईए क्योंकि आप भागे साली है कि आपको इंप्रूब होने का मौका मिल रहा है जिन्दगी में कभी भी सीखना बंद मत करो क्योंकि जिन्दगी कभी सीखाना बंद नहीं करती अगर पाना है मंजिल तो अपने रहनुमा खुद बनो वो अक्सर भटक जाते हैं जिनको सहारा मिल जाता है नीचे गिरने में कोई सर्म की बात नहीं है सर्म की बात तो तब है जब आप गिलकर भी नहीं उठते हो अगर आप सही हो तो आपको कुछ भी साबित करने के जरुवत नहीं है बस सही बने रहो वक्त अपनी गवाही खुद देगा अरे क्यों घबराता है दुखी होने से क्योंकि जीवन का तो कारण हुआ है रोने से सक्सेस की एक बात सबसे खास है कि ये मेनत करने वालों पे फिरा हो जाती है अगर लोग आपके लक्षे पे हसते नहीं है तो समझ लो आपका लक्षे बहुत छोटा है हर वह आवाज दवानी है जिसने कहा था कि तुम से नहीं होगा मंजिलों को पाने की चाहत कलवी थी आज भी है और कल भी रहेगी जब ये होसला तेरे दिल में होगा तो जो मंजिल कल तुमारे सामने पहार बनकर खरी हुई थी वो कल तेरे पैरों के तासी बनकर रहेगी वक्त रुका नहीं और मैं जुका नहीं गिराती रही ठोकरे मगर मैं रुका नहीं चलता रहा अकेला होसलों के सहारे मंजीर से पहले मैं कभी ठका नहीं एक तपने के तूट कर चकना चूर हो जाने के बाद दूसरा तपना देखने के होसले को ही जिंदगी कहते हैं मौन किसी की कमजोरी नहीं बलकि उनका बड़क्पन है वरना जिसे सहना आता है उसे कहना भी आता है जिन्दगी में समय समय पर मुश्किलों को सामना करना पड़ता है और सचाई ये है कि यहीं जिन्दगी है क्योंकि एक सान समंदर में नाविक कभी भी महान नहीं बन सकता अगर जिन्दगी में सच में कुछ करना चाहते हो तो कभी भी अपने वक्त और हालात पर रोना नहीं क्योंकि नदी कभी नहीं पूछती कि समंदर अभी कितना दूर है मेहनत इतनी करो कि जब भी कोई तुम्हारी कहानी सुने तो उसके रौंगते खरे हो जाए करी मेहनत आपको वहां तक पहुचा सकती है जहां तक आपको अच्छी किसमत सायत ना पहुचा पाए जब आखों में अर्मान लिया है मंजिल को अपना मान लिया है तो मुश्किल क्या आसान क्या जब ठान लिया है तो ठान लिया है हुचा जब आखों में अर्मान लिया है